हेलो गाइस, अब देख सकते हैं मैं इसमें अदरक जोड़ रही हूँ। उस पानी में मैं पतरज, आदि और मरीच, चीनी, चाय पत्ती दे के लाल चाय बना रही हूँ। इसमें हर एक समस्या में ठीक होगा, जैसे खांसी, जुकाम, गैस, ये सब चीज़ में फ़ायदा करता है ये। फिर मुझे देख सकते हैं मैं पोंछ दे रही हूँ। उसके बाद पूरा अच्छे से उबाल के इसे मैं छाँक लूँगी। इसमें नींबू दे के पीना है, वो भी खाली पेट पीजिएगा, बहुत फ़ायदा करेगा।